नमस्कार। पेन हिलर ओवी चैनल के और एक नया वीडियो में आप सबका स्वागत है। क्या इस सर्दी के मौसम में आप बार बार बीमार पड़ते हैं? आपका सर्दी जुकाम लगा रहता है, खांसी होता है, आपको सर्दी लगने के बाद फिर सांस में तकलीफ होता है, क्या एस्थमेटिक प्रॉब्लम है? तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में मैंने आपको सिखाऊंगा वो जबरदस्त टेक्निक जिसको इस्तेमाल करके विदाउट मेडिसिन, बिना ड्रग में, बिना मेडिसिन में आप अपने ये सर्दी के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम से आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। जैसे सर्दी लगता है, खुसखुसे खांसी होता है, उसमें भी आप ये ट्रीटमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे एस्थमेटिक पेशेंट है, सर्दी जैसे ही सीजन शुरू हो जाता है उनका सांस में तकलीफ होने लगता है, थोड़ा 2 कदम जाते ही सांस फूलता है, तो मैं ये जबरदस्त ट्रीटमेंट सिखाऊंगा जिस ट्रीटमेंट में आपका लंग्स का कैपेसिटी बढ़ जाएगा, लंग्स का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा और आपका जो लंग्स का कैपेसिटी है, ऑक्सीजन सैचुरेशन का, ऑक्सीजन बॉडी के सर्कुलेशन में ऐड हो जाएगा और आपको सांस लेने में भी दिक्कत नहीं आएगा। चलिए, बहुत ही सिंपल टेक्निक है, ट्रीटमेंट है, ये आप सेल्फ भी कर सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं, दूसरे के ऊपर अप्लाई भी कर सकते हैं। तो देखिए क्या है ट्रीटमेंट। थोड़ा सा पाउडर हाथ में ले लीजिए, दोनों हाथ में पाउडर ले लीजिए, कान के यहां पे लगा लीजिए और इस तरफ लगा लीजिए। फर्स्ट ट्रीटमेंट हमारा है 5 मेडुला, तो 10 टाइम रैप करेंगे, यहां से लेके इधर रैप करेंगे, पहले लेफ्ट साइड में फिर राइट साइड में। देखिए कैसे करना है। ये कान है, इधर से लेके इधर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। लेफ्ट साइड में 10 बार, राइट साइड में सेम, इधर से यहां 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पहले 10 बार लेफ्ट में, 10 बार राइट में। 30 सेकेंड का गैप देना है, 30 सेकेंड का गैप देना है, फिर देना है 30 बार, यहां से लेके इधर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। लेफ्ट साइड में 30 हो गया, फिर राइट साइड में 30। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। 30 बार देने के बाद फिर 30 सेकेंड का गैप देना है, 30 सेकेंड आपको वेट करना है, फिर आपको देना है 10 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। लेफ्ट में फिर राइट में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस इतना से ट्रीटमेंट आप सेल्फ भी दे सकते हैं, दूसरे को भी दे सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट, ये एक सेट हुआ है। 1 मिनट के बाद फिर 10 बार, 30 बार, 10 बार, फिर 1 मिनट के बाद 10 बार, 30 बार, 10 बार। 3 सेट देना है आपको, 3 बार करना है। तो ध्यान से सुन लीजिए। 10 बार किया लेफ्ट में, राइट में, 30 सेकेंड का गैप दिया, फिर 30 बार किया लेफ्ट में, 30 बार राइट में, 30 सेकेंड का गैप दिया, फिर 10 बार लेफ्ट में, 10 बार राइट में। उसके बाद 1 मिनट का गैप देना है। 1 मिनट का गैप देने के बाद आपको फिर ये प्रोसेस को दोहराना है। 10 बार 30 सेकेंड गैप, 30 बार 30 सेकेंड गैप, 10 बार, फिर 1 मिनट का गैप, फिर और एक बार ये सेट। तो ये 10 30 10, इसको बोलता है 5 मेडुला 15 मेडुला 5 मेडुला ट्रीटमेंट। ये फॉर्मूला का नाम है। तो आपको इतना याद नहीं रखना है, आप सिर्फ याद रखिए मुझे 10 बार लेफ्ट में देना है, 10 बार राइट में देना है, 30 सेकेंड होल्ड करना है,
वेट करना है। उसके बाद मुझे 30 बार करना है लेफ्ट में, 30 बार राइट में, फिर 30 सेकेंड होल्ड करना है, फिर 10 बार लेफ्ट में, 10 बार राइट में। ये एक बार होने के बाद 1 मिनट वेट करना है, फिर ये प्रोसेस को करना है पूरा तीनों को, फिर वेट करना है 1 मिनट, फिर करना, मतलब 3 बार करना है। दिन में आप ये 3 से 4 बार ले सकते हैं, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल नील साइड इफेक्ट। आप बच्चों को भी दे सकते हैं। आपका बच्चा को अगर बार बार सर्दी जुकाम लगता है, नाक से पानी आने लगता है, थोड़ा सा भागने से सांस तकलीफ होने लगता है, तो ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। ये छोटे बच्चे से लेके बुजुर्ग किसी को भी दे सकते हैं। आपके घर में अगर कोई अस्थमा में भूग रहा है, किसी अस्थमा पेशेंट है, उनको भी ये ट्रीटमेंट देंगे तो उनमें भी फर्क पड़ेगा। अस्थमा का बहुत लंबा ट्रीटमेंट है। तो ये आपका सर्दी जुकाम है, सर्दी के मौसम में बार बार सर्दी जुकाम लगता है, जिसका बॉडी में इम्यूनिटी पावर कम रहता है, उनको बार बार ये सर्दी जुकाम अटैक करता है। अगर आपने कोरोना वायरस हुआ था, पहले कोरोना वायरस के अटैक हुआ था, कोरोना हुआ था आपको, तब भी अगर आपको सांस में दिक्कत आता है, तब भी ये ट्रीटमेंट देके आप आपका सांस का जो ब्रीथिंग कैपेसिटी है, लंग्स का कैपेसिटी है, उसको बढ़ा सकते हैं। ये ट्रीटमेंट देते आपका लंग्स के अंदर ब्लड सर्कुलेशन के लेवल बहुत बढ़ जाएगा और लंग्स का कैपेसिटी भी आपका बढ़ जाएगा। तो बस इतना छोटा सा ट्रीटमेंट आप सेल्फ दीजिए, घर में किसी को भी दीजिए। आपका नियर एंड डियर्स में कोई अगर ऐसे पेशेंट है, कोई बच्चा है या बुजुर्ग है, बार बार बीमार पड़ता है सर्दी जुकाम में, उनको भी ये फॉरवर्ड कर दीजिए, शेयर कीजिए, उनको भी इनसे बेनिफिट ले लीजिए। ये बिल्कुल साइड इफेक्ट, नील साइड इफेक्ट है, इसमें कोई आपको चिंता करने के लिए जरूरत नहीं है। छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्ग को सबको दे सकते हैं आप। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। जैसे मैं नया नया वीडियो अपलोड करूंगा वैसे ही आपके पास पहुंचेगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करने में मत भूलिए। इसी के साथ आज वीडियो समाप्त करो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।